today we are going to study the numerical based on the Lenz formula. Let's study the Lenz formula. What is the Lenz formula? 1 upon F is equal to first Lenz formula, 1 upon B minus 1 upon U. What is the F? Focal length. V, that is the image distance. U, that is the object distance. The focal length of convex lens. Focal length of convex is always taken as positive. क्या होती है? Positive होती है. और convex lens क्या होता है? Convex lens is a converging lens. ये क्या होता है? Converging lens. ये क्या होता है? Converging lens. And focal length of concave lens is always negative. ये होता है diverging lens. We have to remember this lens formula. और lens formula में convex की positive होती है, that is converging. And lens formula ये focal length of concave क्या होती है? Negative होती है concave की. और ये diverging lens होते हैं. जब भी हम problem solve करेंगे तभी we have to remember this. Okay. Second, power of lens is equal to 1 upon F. B means power of lens, F is focal length. Okay. Third formula means combination of lens. The effect of combination of lens P is equal to P1 plus P2 plus P3, so on. Okay. ये combination of lens है. Fourth one, we have to see defect. अभी defect में near sightedness और far sightedness. अभी near sightedness means another name of near sightedness is a myopia. And another name of farsightedness is hypermetropia. Okay, what is nearsightedness? Nearsightedness, we can see near object clearly, but we cannot see the far object clearly. That is a myopia. How to overcome this difficulty? We have to use concave lens. कौन सा lens use करने का है? Concave lens means spec use करने का है. और कॉन्केव लेंस की फोकल लेंथ क्या होती है कॉन्केव लेंस की निगेटिव होती है. ओके. और फार साइडेडनेस मीन्स क्या? वी कैन सी द फार ऑब्जेक्ट क्लियरली बट वी कैनॉट सी नियर ऑब्जेक्ट क्लियरली. हमको दूर का नहीं फार ऑब्जेक्ट दिखता है लेकिन दूर का नहीं दिखता. मीन्स वी कैन सी द फार ऑब्जेक्ट क्लियरली मीन्स डिस्टिंक्ट ऑब्जेक्ट क्लियरली बट वी कैनॉट सी द नियर ऑब्जेक्ट क्लियरली. This is known as a farsightedness, that is a hypermetropia. ये defect correct करने के लिए हम कौन सा lens use करेंगे? Convex lens. कौन सा lens use करेंगे? Convex. और उसकी focal length क्या होती है? Positive. Okay? We have to remember this. Means this is a lens formula. Focal length of convex positive. Focal length of concave negative. Convex is converging. Concave is diverging. Power of lens is equal to 1 upon f. Combination of lengths with P1 plus P2 plus P3 and defect कौन से? Nearsightedness, that is a myopia. We can correct this defect by using a concave lens, that is a having a negative focal length. Farsightedness, that is a hypermetropia. To overcome this difficulty, to correct this problem, we have to use the convex lens, that is a having a positive focal length. Okay, we have to start. Remember this, fixed in mind. ये हमको कहाँ पे यूज करने का है? जब हम प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे तभी है सब यूज करने का है. इसका स्क्रीनशॉट लीजिए. अभी फर्स्ट प्रॉब्लम क्या है? डॉक्टर हैज प्रिस्क्राइब्ड लेंस हैविंग अभी फर्स्ट न्यूमेरिकल क्या है? लेंस हैविंग पावर कितना दिया है? पी कितना दिया है? 1.5 डायोप्टर. ओके. व्हाट विल बी फोकल लेंथ ऑफ लेंस? क्या पूछा है? फोकल लेंथ पूछा है. ओके. ये गिवन है.
गिवन, वी हैव टू फाइंड आउट क्या करने का है, फोकल लेंथ। तो फॉर्मूला क्या है, पी इज इक्वल टू पावर ऑफ लेंस का फॉर्मूला लिखने का, पी इज इक्वल टू 1/F। तो ये F इधर गया 1/P, तो क्या आया F इज इक्वल टू 1/P, पी कितना है 1.5। ओके, तो F इज इक्वल टू, अब ये पॉइंट निकालने के लिए 10/15 हो गया, 5 2 10, 5 3 15 मीन्स F इज इक्वल टू 2/3। 2/3 मीन्स 0.3 अभी 2 रिमेनिंग है, मीन्स 20 हो गया, 3 6 18, देन 3 6 18 ये रिपीटेड हो गया, तो हमारा फोकल लेंथ कितना आया 0.67। फोकल लेंथ ऑलवेज मीटर में आती है, तो उसका यूनिट क्या है मीटर, और ये इसका यूनिट क्या है पावर ऑफ लेंस का डायरेक्टर। दिस फोकल लेंथ क्या आई हमारी मीटर, 0.67 मीटर। ओके, ये क्या है पॉजिटिव, व्हाट इज अ टाइप ऑफ लेंस, किसकी फोकल लेंथ पॉजिटिव होती है, किसकी, तो टाइप ऑफ लेंस क्या हुआ हमारा, टाइप ऑफ लेंस कौन सा हुआ टाइप ऑफ लेंस, कॉनकेव और कॉन्वेक्स। कॉन्वेक्स क्या होती है, ऑलवेज फोकल लेंथ पॉजिटिव होती है, तो हमारा तो टाइप ऑफ लेंस क्या आया कॉन्वेक्स, तो हमारा टाइप ऑफ लेंस कॉन्वेक्स आया। ओके, और क्या पूछा है, व्हाट मस्ट बी डिफेक्ट ऑफ विजन, तो कॉन्वेक्स लेंस किसमें यूज करते हैं, कौन से डिफेक्ट में यूज करते हैं, अभी हुआ हमारा कॉन्वेक्स लेंस किसमें यूज करते हैं, फार साइटेड लेंस, किसमें यूज करते हैं फार साइटेडनेस, और इसको अनदर नेम ऑफ फार साइटेडनेस मीन्स हाइपर मेट्रोपिया। ओके अंडरस्टूड, तो हमारी फोकल लेंथ कितनी आई, पॉजिटिव आई 0.67 मीटर, और टाइप ऑफ लेंस क्या है पॉजिटिव आई इसलिए कॉन्वेक्स, और कॉन्वेक्स लेंस कौन से डिफेक्ट में यूज करते हैं, फार साइडेड लेंस, दैट इज अ हाइपरमेट्रोपिया। अंडरस्टूड, नाउ वी हैव टू सॉल्व सेकेंड वन। तो सेकेंड प्रॉब्लम क्या है, दो सेकेंड हमारा प्रॉब्लम है थ्री लेंस, सेकेंड प्रॉब्लम है थ्री लेंसेज हैविंग पावर ऑफ लेंस, तो पावर ऑफ लेंस कितनी दी है, P1 दिया है गिवन थिंग, P1 दिया है 2, P2 दिया है 2.5 और P3 दिया है 1.7। ओके, डायरेक्टर दिया है, P1 दिया है, P2 दिया है, P3 दिया है, और क्या पूछा है, द आर्क केप टचिंग इन लूप, तो व्हाट इज द टोटल पावर ऑफ लेंस ऑफ कॉम्बिनेशन, तो लेंस ऑफ कॉम्बिनेशन का फॉर्मूला क्या है, फॉर्मूला कौन सा लेंगे, देख द कॉम्बिनेशन ऑफ लेंस फॉर्मूला कौन सा है, P1 प्लस P2 प्लस P3, तो हमारा कितना आया 2 + 2.5 + 1.7, कितना आया 1.7, तो यहाँ पे हम रख करेंगे 2.5 1.7, 7 + 5 12, कैरी ऑन 1 4 5 6, तो हमारा क्या आंसर आया 6.2 डायरेक्टर। अभी क्या पूछा है इधर, व्हाट इज द टोटल पावर ऑफ लेंस कॉम्बिनेशन, तो टोटल पावर ऑफ लेंस कॉम्बिनेशन इज अ 6.2 डायरेक्टर। अंडरस्टूड, वी हैव टू यूज कॉम्बिनेशन फॉर्मूला, इसीलिए अभी हम थर्ड देखेंगे, अभी थर्ड प्रॉब्लम में द ऑब्जेक्ट के गिवन क्या क्या दिया है, एक एक लाइन रीड करेंगे, गिवन ऑब्जेक्ट क्लेप 60 सेंटीमीटर फ्रॉम द लेंस गिवन, तो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस दिया है, तो क्या गिवन दिया है, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस मीन्स यू, कितना दिया है 60 सेंटीमीटर, और ऑब्जेक्ट डिस्टेंस ऑलवेज टेकन एज निगेटिव। ओके, ऑफ वर्चुअल इमेज 20 सेंटीमीटर इन फ्रंट ऑफ लेंस, वर्चुअल इमेज मीन्स वी इज इक्वल टू कितना दिया है 20 सेंटीमीटर, इमेज डिस्टेंस कितना दिया है 20 सेंटीमीटर इन फ्रंट ऑफ लेंस,
कितना दिया है 20 सेंटीमीटर इमेज डिस्टेंस दिया। अभी वर्चुअल इमेज है तो हम क्या लेंगे माइनस वर्चुअल इमेज 20 सेंटीमीटर इन फ्रंट ऑफ लेंस। इन फ्रंट ऑफ लेंस मीन्स ये लेफ्ट साइड है इसलिए मीन्स वर्चुअल इमेज है इसलिए हमने क्या लिया माइनस लिया है 20 सेंटीमीटर। तो व्हाट इज अ फोकल लेंथ ऑफ लेंस, अगेन वी हैव टू यूज फोकल लेंथ, वी हैव टू फाइंड आउट वी वन, यू दिया है वी दिया है, फाइंड आउट क्या करने का है फोकल लेंथ। तो फोकल लेंथ वी हैव टू फाइंड आउट, तो वी हैव टू अगेन यूज अ लेंस फॉर्मूला, लेंस फॉर्मूला वन अपॉन एफ इज इक्वल टू वन अपॉन यू माइनस वन अपॉन वी माइनस वन अपॉन यू। ओके वी हैव टू पुट द वैल्यू वन ऑफ वी कितना हुआ है हम दिया माइनस 20 माइनस वन अपॉन यू मीन्स माइनस 60। ओके मीन्स अगेन वन अपॉन एफ इज इक्वल टू वन अपॉन माइनस 20 माइनस माइनस क्या हुआ प्लस वन अपॉन 60। अभी ये हमको सेम करने का है डिनोमिनेटर सेम करने का, वन अपॉन 20 प्लस वन अपॉन 60, तो हम क्या निकालेंगे उसका एलसीएम निकालेंगे 20 और 60। अभी इसका एलसीएम कितना आएगा, टू फ्रैक्शन निकालेंगे 2 × 5 × 2 मीन्स 2 × 5 = 10, 10 × 2 दैट इज 20। अभी इसका फ्रैक्शन क्या हुआ 2 × 30, अगेन इसका फ्रैक्शन 5 × 6, अगेन इसका फ्रैक्शन 3 × 2 मीन्स 5 × 2 = 10, 10 × 3 = 30, 32 = 60। तो हमारा ये फ्रैक्शन हुआ, तो ये और 2 × 5 = 2 ये सेम है, तो हमारा एलसीएम कितना आया 2 × 3, तो हमारा एलसीएम कितना आया 5 × 2 = 10, 10 × 2 = 20, 23 = 60, तो हमारा एलसीएम कितना आया 60। तो माइनस 1 × 20 = 60 प्लस 1 × 61 = 60, तो 1/f इज इक्वल टू माइनस 3 प्लस 1/60, तो कितना आया हमारा माइनस 2/60, तो 1 × 2 = 6, तो हमारा आंसर क्या आया माइनस 1/30, तो 1/30। तो अभी ये क्या करेंगे हम 1/f इक्वल टू माइनस 1/30, ये क्या करेंगे 1 × −30 इक्वल टू 1 × f, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करेंगे तो f क्या वैल्यू क्या आया माइनस 30, तो फोकल लेंथ कितनी आई माइनस 30 सेंटीमीटर। अभी क्या पूछा है उधर व्हाट इज द फोकल लेंथ ऑफ लेंस, तो फोकल लेंथ कितनी आई माइनस 30 सेंटीमीटर। अगेन क्या पूछा है इज इट कन्वर्जिंग लेंस और डाइवर्जिंग लेंस, तो किसकी फोकल लेंथ निगेटिव होती है, हमने पहले जो रूल एंड रेगुलेशन मीन्स मैंने बोला किसकी फोकल लेंथ निगेटिव होती है, कौन से लेंस की फोकल लेंथ निगेटिव होती है, कौन से लेंस की फोकल लेंथ पॉजिटिव होती है, कॉन्वेक्स की पॉजिटिव होती है और निगेटिव किसकी होती है कॉनकेव की, तो ये लेंस कौन सा है कॉनकेव और डाइवर्जिंग लेंस, डाइवर्जिंग लेंस। तो क्या पूछा है कन्वर्जिंग है कि डाइवर्जिंग है, तो डाइवर्जिंग लेंस है और कॉनकेव है, अंडरस्टूड, वी हैव टू यूज लेंस फॉर्मूला हियर, तो एफ कितना आया माइनस, तो माइनस आया मीन्स ये कौन सा लेंस है कॉनकेव है और डाइवर्जिंग लेंस है। ओके पॉजिटिव आया तो कौन सा हुआ कॉन्वेक्स एंड कन्वर्जिंग लेंस होता है, अंडरस्टूड, इजी है। अभी हम यूज करेंगे लास्ट वन, अभी लास्ट वन ऑब्जेक्ट इज अ प्लेस दिस एट अ डिस्टेंस 10 सेंटीमीटर, अभी गिवन दिया है ऑब्जेक्ट डिस्टेंस कितना दिया है u इज इक्वल टू ऑब्जेक्ट डिस्टेंस इज अ 10 सेंटीमीटर,
ऑफ द डिस्टेंस इज ऑलवेज टेकन एज नेगेटिव. देन ऑफ कॉन्वेक्स लेंस ऑफ फोकल लेंथ, फोकल लेंथ दी है कॉन्वेक्स लेंथ की 12 सेंटीमीटर, इतनी दी है 12 सेंटीमीटर. ऑलवेज डिपेंड ऑफ दो कॉन्वेक्स लेंस दिया है तो फोकल लेंथ क्या आएगी, पॉजिटिव आएगी. फोकल लेंथ आएगी पॉजिटिव. व्हाट इज द पोजिशन एंड नेचर ऑफ इमेज, पोजिशन मीन्स हमको क्या है, वी हैव टू फाइंड आउट वी, ओके, और नेचर ऑफ इमेज हमको फाइंड आउट करने का है, ओके, और नेचर मीन्स हमको मैग्निफिकेशन भी फाइंड आउट करने का है, ओके. अभी अगेन वी हैव टू यूज लेंस फार्मूला, लेंस फार्मूला 1/f = 1/v - 1/u. 1/f कितना दिया है 12, f कितना दिया है 12, और 1/v वी हैव टू फाइंड आउट वी, और u कितना है -10, तो 1/12 = 1/v - क्या हुआ +1/10, तो 1/v = 1/12, ये इधर गया तो क्या हुआ माइनस. अगेन वी हैव टू फाइंड आउट एलसीएम, 2 5 = 10 और 12 का 2 2 = 4 4 3 = 12, तो एलसीएम कितना आया, ये सेम एलसीएम कितना आया 60, 5 2 = 5 5 2 = 10 10 2 = 20 20 3 = 60, तो हमारा एलसीएम कितना आया 60. तो 1 12 5 = 60 - 1 6 = 1/v = 5 - 6, कितना आता है 5 1 = 5 5 5 - 6 कितना आता है माइनस, तो -6 - 1/60, तो v कितना आया हमारा, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन किया तो v कितना आता है -60 सेंटीमीटर. तो हमारा जो इमेज डिस्टेंस कितना आया -60 सेंटीमीटर, हमारा इमेज डिस्टेंस कितना आया -60 सेंटीमीटर. अभी ये देखो ये लेंस है, ये ऑप्टिकल सेंटर है, ये F1 है, ये F1 है, ये F2 है, और ये F1 है, ओके. ऑप्टिकल सेंटर है F1 2 F1 F2 2 F2 2 F2, ओके. तो हमारा ऑब्जेक्ट डिस्टेंस कितना है 10 10, मीन्स ये कितना है फोकल लेंथ 12 है, फोकल लेंथ कितनी है 12, और फोकल लेंथ 12 है तो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस कितना है हमारा 10, तो इमेज कहाँ पे होगी, ऑब्जेक्ट कहाँ पे होगा, बिटवीन द ओ एंड एफ वन, बिटवीन द ओ एंड एफ वन के बीच में ऑब्जेक्ट होगा. तो हमारा इमेज डिस्टेंस कितना आया -60, माइनस साइन इंडिकेट दैट द इमेज इज फॉर्म ऑन लेफ्ट साइड. आपको मीन साइन कन्वेंशन याद है, तो इमेज द डिस्टेंस फ्रॉम द लेफ्ट साइड वी टेकन एज अ निगेटिव, तो ये निगेटिव आया इसलिए मीन्स इमेज कहाँ पे फॉर्म हुई, यहाँ पे आइदर साइड ऑफ द लेंस, मीन्स इन फ्रंट ऑफ द लेंस, मीन्स यहाँ पे इमेज फॉर्म हुई निगेटिव साइन, ये साइड में इमेज फॉर्म हुई, तो हमारी यहाँ पे किधर तो इमेज फॉर्म हुई माइनस साइन इंडिकेट. अभी 60 है, अभी ये कितना है 12, और ये 2F1, मीन्स ये कितना हुआ पूरा 24, तो इमेज कहाँ पे फॉर्म हुई, यहाँ पे मीन्स बियॉन्ड 2F1, यहाँ पे कहाँ पे भी इमेज फॉर्म हुई. अभी उसका अभी मैग्निफिकेशन निकालते हैं, अभी क्या निकालते हैं, ये इमेज फॉर्म हुई, अभी उसका मैग्निफिकेशन निकालते हैं. मैग्निफिकेशन का फार्मूला क्या है, m = v / u, तो कितना आया v, कितना आया -60 / -10, मीन्स कितना आया माइनस कैंसल, तो हमारा कितना आया 6. तो मैग्निफिकेशन मैग्निफाइड इमेज फॉर्म हुई, मीन्स
जो ऑब्जेक्ट है उससे ये 10 है और एक 60 है, तो ऑब्जेक्ट से कितने टाइम्स ग्रेटर है, 6 टाइम्स ग्रेटर है, तो मैग्निफाइड इमेज फॉर्म हुई, तो बियॉन्ड 2F1 एंड मैग्निफाइड इमेज इज फॉर्म। ओके, तो हमको मीन इमेज इज 60 सेंटीमीटर ऑन द लेफ्ट साइड एंड बियॉन्ड 2F1 एंड मैग्निफाइड इमेज इज फॉर्म। यहाँ पे कहाँ पे इमेज फॉर्म हुई, वो भी क्या है, मैग्निफाइड है। अंडरस्टूड? मीन्स आपको यू दिया है, एफ दिया है, तो वी हैव टू फाइंड आउट वी एंड मैग्निफिकेशन। तो वी कितना आया, -60 आया। -60 मीन्स हमारी जो इमेज है वो लेफ्ट साइड फॉर्म हुई, और इमेज कैसी फॉर्म हुई, और ये साइड निगेटिव है, तो निगेटिव साइन इंडिकेट दैट इमेज क्या है, वर्चुअल एंड क्या है, निगेटिव साइन इंडिकेट दैट इमेज इज वर्चुअल एंड इरेक्ट। हमार नेचर ऑफ इमेज क्या है, वर्चुअल एंड इरेक्ट, मीन नेचर ऑफ इमेज वर्चुअल एंड इरेक्ट बियॉन्ड 2F1 एंड मैग्निफाइड इमेज फॉर्म हुई, कि 6 टाइम्स है इसलिए मैग्निफाइड हो गई फॉर्म हुई। होप ऑल ऑफ यू अंडरस्टूड द लेंस मीन्स फॉर न्यूमेरिकल बेस्ड ऑन द लेंस फॉर्मूला एंड पावर ऑफ लेंस।